ପିଲାମାନେ ଆଜିର ଗଣିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ମୁଁ ତମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଆଜି ଆମେ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ଅଙ୍କନ ପଢ଼ିବା, ଅଙ୍କନ ଚାରି ପଢ଼ିବା। ଆଜିର ବିଷୟବସ୍ତୁ ରହିଛି ଦତ୍ତବୃତ୍ତରେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ବର୍ଗଚିତ୍ର, ସୁଷମ ଷଡ଼ଭୁଜ, ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ। ଆମେ ଏଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ କରିବା ପିଲାମାନେ। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ତା'ର ପରିଲିଖନ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ତା'ର ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ ପଢ଼ିବା। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା ପଢ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ତୁମକୁ କହିରଖେ, ମୁଁ କେତେକ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ କରିଛି, ସେ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଗୁଡ଼ାକ ଆଗେ ଟିକିଏ ଦେଖିବା, ତା'ର କନସେପ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ ବୁଝିବା। ତାପରେ ସିଧାସଳଖ ମୁଁ ତୁମ ସମ୍ମୁଖରେ ଅଙ୍କନ ଗୁଡ଼ିକ କରିବି, ତୁମେ ଗୁଡ଼ାକ ସେଗୁଡ଼ାକ ଦେଖିବ, ଦେଖିକି ନିଜେ ମଧ୍ୟ କରିବ। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ତାକୁ ବୁଝିବା ପାଇଁ ଟିକିଏ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଦେଖିବା, ଆଉ ମଧ୍ୟ ଯଦି ସମୟ ହେବ ମୁଁ ତୁମକୁ ବୋର୍ଡ଼ରେ ମଧ୍ୟ କରିକି ଟିକିଏ ଦେଖେଇବି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ, ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଯେ ଦତ୍ତବୃତ୍ତରେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ବର୍ଗଚିତ୍ର, ଷଡ଼ଭୁଜ, ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ। ପ୍ରଥମେ ଦେଖ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ମୁଁ ଦେଖେଇ ଦେଇଛି ଅଲରେଡ଼ି, ଏଇଟା ହେଇସାରିଛି। ଦତ୍ତବୃତ୍ତରେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ। ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ ମାନେ କ'ଣ? ବୃତ୍ତ ଭିତରେ ସେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ରହିବ, ଆଉ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜର ଯେଉଁ ତିନୋଟି ଶୀର୍ଷ ବିନ୍ଦୁ ଅଛି ସେଇଟା ବୃତ୍ତ ଉପରେ ରହିବ। ଦେଖ, ଏ ବି ସି ଏ ହେଉଛି ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ଏ ତିନୋଟି ବିନ୍ଦୁ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜର ବୃତ୍ତ ଉପରିସ୍ଥ। ତେଣୁ ଏଇଟାକୁ କେମିତି କରିବ ମୁଁ ସେଇଟା କହିବି। ଦେଖ, ୟା ପର ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ପ୍ରଥମେ ଯେତିକି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଦିଆହେଇଥିବ ସେତିକି ନେଇକି ଆମେ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରିବା। ଯେମିତି ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରନ୍ତି ଆମର, ସେତିକି ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରିବା। ତା'ପରେ ସେ ଯେତିକି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ନେଲେ ସେତିକି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ନେଇକି ଆମେ ଛଅଟି ଚାପ କାଟିବା ଏଥିରେ। ଦେଖ, ଚାପ କାଟିବା, ତା'ପରେ ତୁମର ଚାପ କାଟି ସାରିଲା ପରେ ନେକ୍ସଟ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ ଦେଖ, ଗୋଟେ ଛାଡ଼ିକି ଗୋଟେ ଛାଡ଼ିକି ଆମେ ଆଉ ଯେଉଁ ରହିଲା ଆମେ ତିନିଟା ଯେଉଁ ଚାପ ଅଛି ତାକୁ ଯୋଗ କରିବା, ଯେଉଁଟା ବୃତ୍ତ ଉପରେ ଅଛି, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଛାଡ଼ିବା, ଛାଡ଼ିକି ଯୋଗ କରିଦେ, ସେ ଯେଉଁ ତ୍ରିଭୁଜଟା ପାଇବା ସେଇଟା ଗୋଟେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ହେବ। ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ମାନେ ସବୁ ବାହୁ ସମାନ, ଏ ବି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବି ସି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏସ୍ ସି। ତା'ପରେ ଆମେ ଦେଖିବା କେମିତି ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ଏଇଟା ଜାଣିଲ ଏଇଟାକୁ କେମିତି କରାଯାଉଛି ସେଇଟା ଗୋଟେ ଦିଆହେଇଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ତୁମର ଅଛି, ଦେଖ, ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ଯଦି ହେଲା ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ରଠାରେ ସେଠି 360 ଡିଗ୍ରୀ ହେବ, କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ଦେଖ ଏ ଓ ବି କୋଣ, ବି ଓ ସି କୋଣ, ଆଉ ଏ ଓ ସି କୋଣ ତିନିଟାକ ସମାନ। ତେଣୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ 360ରେ ତିନି ହରଦରେ ଆମେ ପାଇବା 120 ଡିଗ୍ରୀ। ଆମେ 120 ଡିଗ୍ରୀ ଏ ଓ ବି ନେଇକି ମଧ୍ୟ ଆମେ କରିପାରିବା, ଚାପ କାଟିକି କରିପାରିବା। ଇଏ ଆଉ ଗୋଟେ ବିକଳ୍ପ ପ୍ରଣାଳୀ, ଦେଖ ଏଇଟା କେମିତି କରିବ, ଏଇଟା ମୁଁ ସିଧାସଳଖ ଏଇଟା କରିଦେଇଛି। ତେଣୁ ଏଠି ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଛୋଟ ବୃତ୍ତ ନିଆହେବ କେନ୍ଦ୍ର ଚାରିପଟେ, ନେଇ ତା'ର ଚାପ ଛଅଟି କାଟିଦେବା, କାଟି ସାରିଲା ପରେ ଗୋଟେକୁ ଛାଡ଼ିକି ଗୋଟେ ଆମେ ଜଏନ୍ କରିଦେବା, ତାହା ବୃତ୍ତ ଉପରେ ଛେଦ କରିବ ଏ ବି ସି ବିନ୍ଦୁରେ। ତା'ପରେ ଏ ବି ବି ସି ଆଉ ଏ ସିକୁ ଯୋଗ କରିଦେ ଆମେ ସମବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ପାଇବା। ତା'ପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖ, ଦତ୍ତବୃତ୍ତରେ ବର୍ଗଚିତ୍ର ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ କେମିତି କରିବା। ବର୍ଗଚିତ୍ର କେମିତି ହେବ ଦେଖ, ପ୍ରଥମେ ଆମେ ନେବା ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ନେବା, ବୃତ୍ତ ନେଇସାରିଲା ପରେ ତା'ର କେନ୍ଦ୍ର ଦେଇକି ଗୋଟେ ବ୍ୟାସ ଅଙ୍କନ କରିବା। ବ୍ୟାସ ଅଙ୍କନ କରିସାରିଲା ପରେ ସେ ବ୍ୟାସ ମନେକର ଏ ବି ହେଲା, ସେ ଏ ବି ବ୍ୟାସକୁ ସମଦିକ୍ଷଣ କରିବା, ଆମେ ପାଇଗଲେ ସି ଡି, ସେ ଆଉ ଗୋଟେ ବ୍ୟାସ, ସେ ବ୍ୟାସ ଦୁଇଟି ପରସ୍ପର ପ୍ରତି ଲମ୍ବ ହେବେ, ଏ ବି ଆଉ ବି ସି, ଏ ବି ବ୍ୟାସ ଆଉ ସି ଡି ବ୍ୟାସ, ସେ ଦୁଇଟି ବ୍ୟାସ ଓ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିବେ। ତା'ପରେ ଆମର ଯେଉଁ ଚାରୋଟି ବିନ୍ଦୁ ବୃତ୍ତ ଉପରେ ରହିଲା ସେ ଚାରୋଟି ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ପର୍ଯ୍ୟାୟକ୍ରମେ ଯୋଗ କରିଦେବା, ଏ ସହିତ ବି ସିକୁ, ସି ସହିତ ବିକୁ, ବି ସହିତ ଡିକୁ, ଡି ସହିତ ଏକୁ ଆମେ ଯୋଗ କରିଦେଲେ ଆମେ ପାଇଯିବା ଗୋଟେ ବର୍ଗଚିତ୍ର। ଏଇଟା ହେଉଛି ବୃତ୍ତ ଭିତରେ ଦେଇଥିବା ବୃତ୍ତ ଭିତରେ ବର୍ଗଚିତ୍ର କିପରି ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ କରିବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖ, ତା ଭିତରେ କେମିତି ଷଡ଼ଭୁଜ ଅନ୍ତର୍ଲିଖନ କରିବା। ଷଡ଼ଭୁଜ ଅର୍ଥାତ୍ ଛଅଟା ଭୁଜ, ତା'ର ସାଇଡ଼୍ ହେଉଛି ଚାରିଟା ବାହୁ, ନା ଛଅଟି ବାହୁ ଷଡ଼ଭୁଜ। ଦେଖ ପ୍ରଥମେ କେମିତି କରିବା, ଗୋଟେ ବ୍ୟାସ ନେଇଯିବା, ବ୍ୟାସ ନେଇକି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା 180 ଡିଗ୍ରୀ କୋଣ ଅଙ୍କନ କରିବା। 180 ଡିଗ୍ରୀ କୋଣ ଅଙ୍କନ କରିସାରିଲା ପରେ ତା'ପରେ 60 60 120 ତା ଭିତରେ ଦୁଇଟି ଚାପ କାଟିବା, ତା'ପରେ କେନ୍ଦ୍ର ସହିତ ସେ ଦୁଇଟି ଚାପକୁ ଯୋଗ କରିଦେଇକି ବଢ଼େଇଦେବା। ଦେଖ, କେନ୍ଦ୍ର ସହିତ ଦୁଇଟି ଚାପକୁ ଆମେ ଯୋଗ କରିକି ବଢ଼େଇଦେଲେ, ବଢ଼େଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଏଠି ଛଅଟି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପାଇଛନ୍ତି, ଓ ଏ, ଓ ବି, ଓ ସି, ଓ ଡି, ଓ ଇ, ଓ ଏଫ୍। ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ସେ ଛଅଟିକୁ ଆମେ ସେ ଯେଉଁ ବିନ୍ଦୁଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ ଯୋଗ କରିଦେବା। ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଗ କରିଦେଲେ ଏ ସହିତ ବିକୁ, ବି ସହିତ ସିକୁ, ସି ସହିତ ଡିକୁ, ଡି ସହିତ ଇକୁ, ଇ ସହିତ ଏଫ୍କୁ ଆମେ ପାଇଗଲେ ଷଡ଼ଭୁଜ।
तेणु यहाँ हूँ षड्भुज देख प्रत्येक कोण ए ओ बी कोण बी ओ सी कोण सी ओ बी कोण डी ओ ई कोण आउ ई ओ एफ कोण ये सब सामान आउ गोटे रही एफ ओ ए कोण ये गुड़ा सब सामान ये गुड़ा प्रत्येक 60 डिग्री हम तेणु यहाँ हूँ आम आसगला षड्भुज तेणु एवं मुझे बोर्ड में करदेवि टी देखेदेवि तुमको देख पिला माने जे साधारणतः आमे समबाहु त्रिभुज अंतर्लिखन करवा समबाहु त्रिभुज बाहु त्रिभुज अंतर्लिखन देख पिला माने समबाहु त्रिभुज अंतर्लिखन करवा केमती ना वृत्त भितर आगे वृत्त काटिद वृत्त अंकन कर सारापर तार केन्द्र पाइज तार यू जी तुम व्यासार्ध रेक व्यासार्ध रेक व्यासार्धर चाप नब चाप ने तुम या भितर छोटी चाप रत चाप रू थ्री फोर फाइव सिक्स छोटी चाप रमें गोटे को छाड़ी जोग करदे ये जोग करदे यहाँ ए बी सी मुझे रफ्रे कली यहाँ गोटे समबाहु त्रिभुज हम जो चापटा ठीक दिजाव तेज से समबाहु त्रिभुज हो ठीक सेमती समबाहु त्रिभुज आउ गोटे हूँ वर्गचित्र अंतर्लिखन यहाँ वृत्त मध्य वर्गचित्र के तुम नहीं जो वृत्त तापर वृत्त नहीं सारा पर आम समीक्षण करदे यहाँ को व्यास नहीं जोग करदे आम ए बी सी डी पाईगले से हीपरी बर्तमान आम षड्भुज अंकन करवा पूर्व षड्भुज केमती करवा बोर्ड रखेदेवी षड्भुज अंतर्लिखन यहाँ वृत्त मध्य देख आगे प्रथम गोटे वृत्त नहीं जावा वृत्त नहीं सारापर तर छोटी चाप काटा दुई तीन चार पाँच छोटी चाप काटिदेली तापर आम प्रत्येक बिंदु जो पाइले से गुटा जोग करदे वृत्त मध्य तेणु मु जोग करदेली ये ना देदेवि ए बी सी डी ई एफ तेणु यहाँ गोटे षड्भुज अंतर्लिखन है एबे आमे सीधा सड़क से गुड़ाक आम से कागज अंकन करवा अंकन करी तुम सब देख पाने आम तो स्लाइड्रे देखिले से गुड़ा केमती हम बर्तमान अनुशीलन तुम बहर जो अच्छी अनुशीलन तुम अच्छी छ सी से छ सी अनुशीलन थोड़ा जो प्रश्न गुड़िक से गुड़ाक मुझ सीधा सड़ख करी कागज उपर करी तुम से गुड़ा देख मुमी अंकन करुच्छे अवश्य ये मुझे पेनसिल नौना मुझे गोटे पेन नौ जोटा कि परिष्कार तुमको देखिपर तुम देखा तुमको तेणु से तुम कितु पेनसिल नब जो पेनसिल नब ता मुनटा एकदम पूरा सार्प कर आउे गार गुड़ाक पूरा क्लीयर आसो से अनुसार तुम कर बर्तमान देख मु बर्तमान एक नंबर आरंभ करी छ सी रही देख मुठी क्वेश्चन लिखि रखी आउ गोटे रफ चित्र करदे ये रफ चित्र से रफ चित्र गोटे वृत्त करृत मध्य गोटे समबाहु त्रिभुज अंतर्लिखन करदे यहाँ जी केन्द्र हुए से केन्द्र से कोण जदि देखा से प्रत्येक कोण जो केन्द्र अच्छी देख ये जो कोण 120 डिग्री हम सेटा को मुझ चाप करदेली ये छोटी चाप आसो गोटे दुईटा तीन टा चार्टा पाँचटा छटा बर्तमान देख मुझे करुच्ची प्रथम नहीं चार सेंटीमीटर मुझे आगे नहीं जीवी रेखाखंड गोटे रेखा नहीं जी ता भितर सरल रेखा मध्य गोटे चार सेंटीमीटर नहीं कि अंकन करी देख चार सेंटीमीटर नहीं गली चार सेंटीमीटर हाँ आउ गोटे कथा मुझे ये करवा पूर्व आगे वृत्त करी वृत्त कर सारापर तापर यहाँ करी रेखार किसी दरकार ना प्रथम चार सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त अंकन मुझे करी वृत्त कर सारापर से नहीं कि जेकोसी बिंदु में मुझे चाप काटी वन टू थ्री फोर छोटी चाप कटी फाइव सिक्स
तापर मुझे गोटे कप छाड़ी पर्यायक्रमे जोग करदेवि। देख मुझे जोग कर बिंदु को बिंदु आगे मैच कर जॉइन कर देख यहाँ हूँ आसगला आमर ए बी सी आमर आवश्यक त्रिभुज लिख अत ए बी सी एक आवश्यक त्रिभुज तेणु ये 4 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त आम अंतर्लोक वृत्त मध्य समबाहु त्रिभुज आम अंतर्लेखन कै तापर नेक्स्ट आम देखा आउ गोटे अंतर्लेखन 3 नंबर। देख 3 नंबर प्रश्न अच्छी 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन कर वर्ग चित्र अंतर्लेखन कर तेणु आम नहीं जा 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त नहीं जावा प्रथम ये आम 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त नहीं जावा 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट मुझे गोटे वृत्त नहीं गली देख टे आउथर टे नहीं जावा 2.5 सेंटीमीटर ठीक अच्छे 2.5 सेंटीमीटर वृत्त मध्य वृत्त हो गला ताद वर्गचित्र अंकन करवा वर्गचित्र अंकन करवा कमी आगे गोटे व्यास करदे ये हूँ केन्द्र केन्द्र को जो करके आम गोटे व्यास अंकन करवा तापर से व्यास को समधीक्षण करवा व्यास अंकन कली तापर से व्यासटा को समधीक्षण करी अधर बेस नहीं जो चाप देख मुझे नौची जी नहीं थर जी नहीं थर से नब आउ थर टे देख डबलिंग टी गला देख ठीक अच्छे वर्तमान आम योटा नवा योटा बिंदु यहाँ ही प्रकृत बिंदु से दुटा को जोग करदे वर्तमान बिंदु पाईगले बिंदु पाईगला परे आम जोग करदे देख यहाँ गोटे वर्ग चित्र आम पाई जोटा कि अंतर्लिखन हो लिखिद ए बी सी डी ए बी सी डी अत ए बी सी डी एक आवश्यक वर्ग चित्र अच्छा यहाँ गला 3 नंबर प्रश्न 6C 3 नंबर तापर आम देखा 5 नंबर प्रश्न 5 नंबर प्रश्न अच्छी 3.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन कर सुषम षडभुज अंतर्लिखन कर यहाँ गोटे रफ्रे मुझे गोटे वृत्त ताद सुषम षडभुज एमती ए बी सी डी ई एफ एमती सुषम षडभुज अंकन करवा आम कमी करवा ना ये आम 3.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध नहीं कि गोटे वृत्त अंकन करवा 3.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध नवा 3.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध मुझे नहीं सारापर मु वृत्त अंकन करी वृत्त अंकन हो गला पर जी चाप अच्छी से चाप रखि थोड़ा चेंज करें कि या भितर चाप काट 1, 2, 3
4 तुम्हारे 6 चाप आसो 5 6 छोटी चाप मु पाइगली वर्तमान सब बिंदु गुड़ को जो बिंदु पाइली सब जोग कर देबी जोग कले मु पाई जीबी देखो प्रथम बिंदु जोग कली द्वितीय तेरे सब गुड़ाक आम जोग करवा ताको बिंदु को बिंदु आगे मिसेइबो मिसेइ सारा पर ताको जोग करिबो तापरे देखो एटा हो गला तुमरो षडभुज आम ना दे दबा ए बी सी डी ई एफ अतएव ए बी सी डी ई एफ एक आवश्यक षडभुज तेणु यहाँ छ सी र पांच नंबर गला मु प्रथमे अंतर्लिखन गुड़ा करी पुणी परे मु से गुड़ा परिलिखन गुड़ा करी तापरे अच्छे आठ नंबर देख से आठ नंबर प्रश्न हूँ 7.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन करी समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज अंतर्लिखन कर अच्छा समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज जो अंकन करवा यहाँ मन कर समकोणी आ दुटा साइड सामान हम ये चित्रटा को टे रफ चित्र लक्ष्य कर ये प्रत्येक कोण हम 45 45 तेब यहाँ हम समकोणी समद्विबाहु कारण दुटा कोण सामान अच्छी मानने भूमि संलग्न तार बाहु दुटा सामान हम ए बी इजिकल टू ये ए बी इजिकल टू ए सी हम अच्छा यहाँ हूँ गोटे अर्धवृत्त उपरटा अर्धवृत्तस्थ कोण तुम 90 डिग्री तेणु यहाँ करने सहज प्रथम व्यास करदेव व्यास करी समदीक्षण कर समदीक्षण कले बी पॉइंट पाइज तापर तुम ए बी आउ बी सी को जोग कर बर्तमान आम करवाटा कौन करवा ना प्रथम 7.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन करवा 7.5 मानने टे बड़ वृत्त यहाँ हम सात दशमिक पांच देख इटा हो गला वृत्त जो वृत्त पाइली तार केन्द्रटा देखी केन्द्र दे कि अंकन करी केन्द्रटा बहुत छोट हो जाऊ जना पड़नी आउ थोड़े देखीद केन्द्रटा ठीक अच्छे एटा केन्द्र केन्द्र गोटे बिंदु दे दबा से केन्द्र दे कि आम गोटे व्यास अंकन करवा केन्द्र दे कि आम व्यास अंकन करवा व्यास को समदीक्षण करदे समदीक्षण केमती करवा अधारु बेसी रखिक आम चाप काटा टिके देख पे माने अधारु बेसी रखी आम चाप काटा यहाँ जेहेतु मु डॉट पेन रे करुची एटा ठीक आसुनी एटा प्लेन आसुनी बोर्ड उपरे एटा खसरी जाउची तेणुकर टिके तुम एडजस्ट करिवो तुम पेंसिल आ खाता उपरे पकेइबो पकेइ करिवो तुमको पूरा क्लियर आसिवो एटा आसीगला तापरे एटा पूरा सीधा सड़क जॉइंट कर देबा एटाकु जॉइंट कर सारा परे यहाँ पाइल बी बिंदु पाइल
आमे जॉइन कर देबा ता सहित का सहित ना ए बिंदु सहित एटा को जॉइन कर देबा एटा हमर आसी गला ए बी सी एक समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी तेणु यहाँ आसो 90 डिग्री तुम समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज ये पिले गले गला यहाँ 8 नंबर गला 8 नंबर रहा अंकन करने को आउ थे कहीदे प्रथम व्यास नहींजीव देखिए 7 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट व्यास नहीं कि ताकू समधिकरण करदेव समधिकरण कर सारापर जो पॉइंट पाइब वृत्त पर बी तुम्हें ए बी आउ बी सी जॉइन करदेव तापर देखा 10 नंबर 10 नंबर कही 9 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त में ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज अंतर्लिखन कर जार भूमि 7 सेंटीमीटर तेणु देख ये जो भूमि बी सी भूमिटा मुझे 7 सेंटीमीटर 7 सेंटीमीटर बी सी भूमि यहाँ हूँ तार उच्चता ए डी उच्च भूमि नहीं ताऊपर मुझे समद्विबाहु त्रिभुज अंकन करजिकल ए सी यहीटा भूमिटा को समद्विखण कर केमती करवा देख आम नहीं केते नागे 9 सेंटीमीटर व्यासार्ध व्यास व्यासार्ध विशिष्ट यहाँ व्यासार्ध ना यहाँ हूँ व्यास विशिष्ट 9 सेंटीमीटर व्यास मान तार व्यासार्ध हम 4.5 देख 4.5 नहीं कि मुझे वृत्त अंकन करी चार दशमिक पाँच नहीं वृत्त अंकन कला देख हाँ 4.5 जो टिके रही जाऊँ तुम देख यहाँ प्रथमटा जोटा ठीक अच्छे ठीक मिस जाइए यहाँ टिके खसरी जाऊँगी तेरे वृत्त अंकन कर सारापर तापर आम कौन करवा ना आम 7 सेंटीमीटर नहीं जावा नहीं गोटे चाप काटा वृत्त मध्य 7 सेंटीमीटर 7 सेंटीमीटर मुझे गली नहीं सारापर ताक जॉइन करदेवि जोग करदेवि सेटा को समधिकरण करदेवि एटा बी सी पाइगली बी सी बी सी को समधिकरण करदेवि बीसी की समधिकरण करदेवि से जो पाइबि देख जो मिसला तेणु ये जो पॉइंट पाइल से ए बिंदु पाइल बर्तमान ए बी आउ एसी को जोग करदे आउ ए बी आउ एसी को जोग करदे आम पाई ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज वर्तमान पिले 10 नंबर देख ल 9 सेंटीमीटर व्यास विशिष्ट एक वृत्त में ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज मुझे अंकन कली तेणु यार जो साइड दुटा एसी आउ ए बी सामान हम कहीं भूमि जो समद्विखंड समद्विखंड से बिंदुटी अच्छी जो शीर्ष बिंदुटी तेणु सेटा हूँ समद्विबाहु त्रिभुज तापर आम देखा 14 नंबर अच्छी 14 नंबर नहीं तापर आम 12 नंबर देखा 12 नंबर प्रश्नटी अच्छी 4 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन कर तही से 6 सेंटीमीटर उच्चता विशिष्ट एक समद्विबाहु त्रिभुज अंकन कर देख आगे कौन करवा यटा को आगे वृत्त करदे 4 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त 4 सेंटीमीटर नहीं गली नहीं कि मध्य 6 सेंटीमीटर यहाँ हूँ केन्द्र केन्द्र रू मु गोटे यटा को सीधा गोटे व्यास अंकन करी अंकन कर सारापर यह 6 सेंटीमीटर काटिदेवि यहाँ ओ 6 सेंटीमीटर काटिदेवि 6 सेंटीमीटर मुझे काटिदेली
এটা ঠিক ভাবে নব ছ সেটিমিটার ছ সেটিমিটার যদি নেলি তাকে এটি ইয়ার ব্যাস উপরে কাটিলি সেই জায়গার মু পুনি 90 ডিগ্রি নেবি ব্যাস উপরে 90 ডিগ্রি নেইকি এটি অঙ্কন করিবি বর্তমানে এটাকে যোগ করে দেবি দেখ এটা আসিগলা আমার ভূমি তারপরে তারপর শীর্ষবিন্দুকে যোগ করে দেবি আমি পাইগলে শীর্ষবিন্দুকে যোগ করে দেবা এটাকে বর্তমানে দেখ শীর্ষবিন্দুকে যোগ করে দেলি তা না দিয়ে দেবা এ বি সি এক সমদ্বিবাহু ত্রিভুজ যার উচ্চতা আমার ছ সেটিমিটার এডি উচ্চতা ছ সেটিমিটার পিলা মানে তুমি অনুশীলনী ছ সি র বার নম্বর পর্যন্ত দেখিল আজ তো সময় হয়ে গলা তেমন পরবর্তী সময় আমি পরিলিখন করা আজ কার্যক্রমকে এইটি রাখা ধন্যবাদ।